अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आपको मैं अपने चैनल पे खुशामदीद कहती हूँ। आज हम जिसके बारे में बात करेंगे वो कि खांसी। खांसी डॉक्टरों का कहना है कि खांसी बज़ाते खुद कोई बीमारी नहीं बल्कि दूसरी बीमारियों की अलामात का नतीजा है। सर्दी, नमूनिया, तपेदिक, दमा, जिगर की ख़राबी के बायस खांसी पैदा होती है। ये सांस की नली में जलन, ज़्यादा बलगम के बनने, धुआं, धूल की वजह से और असाबी ख़राबी की वजह से पैदा होती है। ये गले और फेफड़ों की खराबियों से भी पैदा होती है। सर्दी लग जाने की वजह से ज़ुकाम लगता है और ज़ुकाम ठीक हो जाने के बाद खांसी हो जाती है। खुश्क खांसी में बलगम नहीं निकलता, मरीज़ की छाती जकड़ी जाती है, लेकिन तर खांसी में बलगम आता है। जो खांसी अचानक दौरे की सूरत में पैदा होती है वो काली खांसी है। इसमें बेचैनी हो जाती है और खांसते खांसते छाती में दर्द हो जाता है। अब अगर इसके घरेलू इलाज के बारे में बात करें तो सबसे पहला घरेलू नुस्खा मैं बताने जा रही हूँ वो 3 से 4 मनक्के लेकर तवे पे हल्का सा देसी घी डालकर भून लें और उसमें स्याह मिर्च का चूरन मिलाकर खाएं। गरम गरम रात को सोते हुए खाएं, उसके बाद पानी ना पिएं और सो जाएं। उससे आपको सुबह तक खांसी में बहुत अफाका महसूस होगा। आसान मेरी कोशिश होती है कि मैं अपने चैनल पे आपको आसान से नुस्खे बताऊं, ऐसी चीज़ों के बारे में बताऊं जो आपको अपने किचन के अंदर से मिल जाएं। दूसरे नुस्खे की जब मैं बात करने जा रही हूँ तो 1 चम्मच अदरक के रस में थोड़ा सा शहद मिलाकर चाटें। ये खांसी के लिए मशहूर और कदीम तरीन दुआ है और इससे बहुत जल्दी फ़र्क पड़ जाता है। तीसरे नंबर पर अगर मैं बात करूं तो स्याह मिर्च का चूरन और उसमें पिसी हुई मिश्री, स्याह मिर्च का चूरन 1 चुटकी, पिसी हुई मिश्री आधा चम्मच, इन दोनों को आधा चम्मच देसी घी के साथ मिलाकर इस्तेमाल करें। अमूमन ये चीज़ें रात को सोते हुए ही इस्तेमाल करनी चाहिए और उनके बाद पानी के इस्तेमाल से 2-4 घंटे परहेज़ करना चाहिए। बलगमी खांसी के लिए आधा चम्मच इलायची का चूरन और आधा चम्मच सूंड का चूरन, इलायची और सूंड का चूरन मिक्स करके उसमें शहद मिलाकर इस्तेमाल करें तो ये खांसी को दूर करने वाली दुआ बन जाएगी। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक के बारे में कहा जाता है कि किसी ने जब उनसे खांसी की शिकायत की तो आपने फरमाया थोड़ी सी अंजरान रूमी यानी हींग के बीज, यानी दरख्त हींग जिसे हींग हासिल की जाती है उसके बीज और उसके बराबर मिश्री का सफ़ूफ बनाकर इस्तेमाल करे, 1-2 दिन खा ले। तो उसने ऐसा ही किया, एक ही दिन में उसकी खांसी जाती रही। यानी ये हमारे बड़ों का नुस्खा है। अगर एक बहुत ही ज़्यादा अथेंटिक नुस्खे के बारे में बात करें तो उसमें आपने लेना है लौंग, पीपल, जायफल, स्याह मिर्च, सूंड और धनिया। इन सब की 10-10 ग्राम मिक़दार ले लें और उनका चूरन बना लें पीस कर। उसमें थोड़ी सी मिश्री मिलाकर शीशी में भर लें और 2 चुटकी चूरन सुबह, दोपहर और शाम को शहद के साथ इस्तेमाल करें। इससे लाजमी आपको आपकी खांसी में, आपके बलगम में फ़र्क पड़ेगा। अगर बलगम सीने पर जमा हुआ है तो वो बहुत ज़्यादा तंग कर रहा है तो उस सूरत में आप 5 बादाम की गिरियाँ लें, स्याह मिर्च के 20 दाने लें, लौंग 4 अदद लें और इन सब में आधा चम्मच सूंड पिसी हुई मिला लें। बादाम की गिरियाँ, स्याह मिर्च के दाने, लौंग के 4 दाने और सूंड, इन सब को लेकर काढ़ा बनाएं। 1 गिलास पानी में जो डालें, उसके बाद उसे सिप उसमें शहद मिक्स करके सिप इस्तेमाल
लें, आपको लाजमी तौर पर फ़ायदा मिलेगा। ये सारे आपको मेमोरेबल और बहुत ही ज़्यादा घंटे पकड़ते हैं जो लाजमी तौर पर असर करते हैं और बीमारी को रफ़ा करते हैं। उम्मीद है कि आपको ये पसंद आए होंगे और आप इनके इस्तेमाल से ज़रूर अफ़ाका महसूस करेंगे। खांसी वाले मरीज़ के लिए अगर ग़िज़ा और परहेज़ की बात करें तो खांसी वाले मरीज़ को ज़्यादा गर्म और बहुत ज़्यादा ठंडा खाना ना दें और सादा और ज़ू हज़म खाना ही खिलाएं। ज़्यादा गर्म खाना भी उसके लिए नुकसानदेह है और ज़्यादा ठंडा खाना भी इसके लिए नुकसानदेह है। टमाटर, मूली, गाजर, पालक, शलजम, लौकी, गोभी वगैरह की सब्ज़ियां जो ठंडी तासीर रखती हैं वो ना दें। उनकी जगह पर तरोई, टिंडा, मेथी, बथुआ वगैरह की सब्ज़ियां बग़ैर मिर्च मसाले के गंदम की रोटी के साथ दें। घी, तेल और ज़्यादा चिकनाई वाली चीज़ों का इस्तेमाल ऐसे मरीज़ के लिए नुकसानदेह है। छाती पर सरसों के तेल में तारपेन का तेल या नमक डालकर मलें, उससे बलगम जल्द रफ़ा हो जाएगी। अगर मरीज़ को कब्ज़ हो तो रात को सोते हुए एक या 2 चम्मच अरंडी का तेल कैस्टर ऑयल दूध में डालकर पिला दें। तुर्श और बलगम पैदा करने वाली चीज़ें और ठंडी हवा से मरीज़ को बचाएं। गर्मी के मौसम में धूप में ना बैठें। सर्दी के मौसम में आग के सामने ना बैठें और ज़्यादा थकावट ना आने दें। रात को ज़्यादा जागना, गोश्त और मछली का ज़्यादा इस्तेमाल भी नुकसानदेह है। एतदाल में रहते हुए इन चीज़ों का इस्तेमाल बहुत अच्छा है। जज़ाक।